आज हम लोग कबूतर की बाज़ार में आए हुए हैं, छोटे उस्ताद भी आए हुए हैं। देखिए कबूतर की बाज़ार में, चलिए हम लोग कबूतर लेने चलते हैं। आज देखते हैं कौन सा कबूतर खरीदते हैं हम लोग। देखिए ये कबूतर हैं, देखिए छोटे उस्ताद देखने जा रहे हैं कबूतर। ये देखिए उन्होंने कुछ कहा है, ये देखिए ये सब गिराबाज हैं और बाज़ार में बहुत भीड़ है। ये सब गिराबाज है। देखिए छोटे उस्ताद भी देख रहे हैं, कह रहे ले लीजिए, मगर गिराबाज हम लोग को लेना नहीं, गोला लेना है। चलिए दूसरी जगह चलते हैं। एक छोटे उस्ताद कह रहे हैं देखिए ले लिए, मगर चलिए कहीं और देखते हैं। अभी और बाज़ार आए हैं, थोड़ा टहल लेते हैं। चलिए और देखते हैं आगे।